अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल है सबके? सब खैरियत से हैं, ठीक ठाक हैं। तो भाई बहुत अच्छी बातें हो गई। अब आते हैं पॉइंट पे। आज का सीन कुछ ऐसा है कि ऑफिस से हम हुए जल्दी ऑफ। उसामा को लेते हैं, मैं उसामा का वेट कर रहा हूँ। उसामा आ जाए तो उसामा को लेकर उस जगह पे चलते हैं और आपको दिखाते हैं कि क्या सीन है। Hey, I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Hey, got 20 G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Hey, I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Hey, got 20 G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Ayy, I'm in the island on a Wednesday, laid back, coolin', kicking feet up like a sensei. Juju hit my line like what you want, babe. Hit her with the script like working out with Hervey. No way, I'm at the gym, you at the gym. It's a small world, I might just have to link with you and him. Look up at this girl like, let me get my words right. Cause if she catch me with you, then we going down like Suge Knight. I got a plan, you take your bag like that, then we gon' hit that gas. Make a U-turn 100 miles on the 90, gotta pray to God that we just do not crash. Okay, acting no C like I just tried. Ayy, shorty the school to my rock and I'm not talking about Jack Black. Ayy, what you do when you doing something you not supposed to do? Thinking it's gon' shield the one you love like they bulletproof. Just like Paul Pierce, all out when they know the truth. Ayy, so I'll cry in the end when she leave and she take your. तो आज हफ्ता था और आज हम गए ऑफिस में कोई ख़ास काम नहीं था। अपनी पूरी कोशिश की कि काम किया जाए। तभी सामा भाई, तभी उसामा ने मुझसे बोला कि यार क्यों ना चाइना पोर्ट जाया जाए। आप तो कंटेंट देंगे हमें, कंटेंट। तो हम पहुंच गए चाइना पोर्ट सामा के साथ। पानी आ गया। है, इसकी वजह से मोबाइल बहुत ज़्यादा हिल गए, दिख भी रहा होगा। आवाज़ भी बहुत है पानी की। I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes. हम आए चाइना पोर्ट हो गए यहाँ पे। हाँ भैया, ये अपने ऑफिस से भी करीब थी ये जगह, तो है एक बहुत अच्छा व्यू है। थोड़ा वाकई काम फ्रेश हो गया और सनसेट होने वाला है। एक तो सबसे बड़ी चीज़ ये, वैसे भी पता है क्या, पानी को देख के ना यार ऐसी जगह पे आके बड़ा सुकून मिलता है। My brain all of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look. ये देखिए, पता है क्या है? क्या है ये? ये टीवी। अच्छा, समुद्र कीड़ा है। कीड़ा है? पत्थर होता है क्या? पत्थर होते हैं ना सीपी को। This way, I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not. भाई अभी हम थोड़ा और आगे आए क्योंकि चाइना पोर्ट पे पत्थर है, मुझे पत्थर देखने थे कि पत्थर कैसे हैं। और हमेशा वीडियोस में देखें
मुश्किल है यार मुश्किल पत्थर भी है, खतरनाक भी है। हल्का सा पाँव स्लिप आप नीचे जाओगे। यहाँ पता है माते भी हुई हैं। हैं। हाँ माते भी हुई हैं यहाँ पे। वजह क्या है लगाने की? नहीं सही है ना, आगे काफ़ी है। तो ये बेसिकली इसको डालने का मकसद ये है कि जो लहरें वगैरह आती हैं, लहरें रोकने का मकसद है ठीक है पत्थरों का। क्योंकि आगे पोर्ट है। हाँ आगे पोर्ट है। सही। कब कूद गए तुम इस पानी में? कूदेंगे। सेल का पट्टा है। मैं सेल नहीं उठा लूँ ये। उठा ले बाइक पे रख के ले जाते हैं। बहुत गहरा इंकशाफ किया है जो सामान है। नहीं सील के पत्थर जो है वो इन्हीं से बनते हैं, इन्हीं पत्थरों से बनते हैं। हाँ लेकिन यहाँ अब पे ये लाके डाल दी। क्या मतलब ये थोड़ी यहाँ से उठा लूँ। ये व्यू है ना, सब पैसे इससे। मज़ा आया, सनसेट बहुत अच्छा है, व्यू बहुत अच्छा है और फैमिली को बंदा ला सकता है। एक अच्छी जगह है इसके हिसाब से। हल्की हल्की बुआ भी पड़ गई है। फिलहाल अब यहाँ से निकलते हैं क्योंकि रास्ते में कहीं तेज़ बारिश ना मिल जाए। चलो आज के ब्लॉग के जो सीन्स थे वो कुछ ऐसे थे कि हम गए जैनापुर में फर्स्ट टाइम गया हूँ, इससे पहले नहीं जाना हुआ और जगह अच्छी है और मौसम काफ़ी अच्छा हो गया था तो हल्की हल्की बारिश भी होने लगी, लेकिन शुक्र है अल्लाह का कि तेज़ बारिश नहीं हुई, वरना आते आते मेरी तो भैड़ बच जाती क्योंकि वहाँ से मेरे घर का रूट बहुत बड़ा है, बहुत ज़्यादा। आज के ब्लॉग में यही था, ब्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं कि मोहब्बत के साथ दुआओं के साथ इस ब्लॉग को एंड करते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।